हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक न्यू वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले कैसे अपने सैमसंग के फ़ोन में जब भी आपको कोई नोटिफिकेशन आए तो उस पर आप अपना मनपसंद का सॉन्ग या जो फ़ोन डिवाइस में रिंगटोन है वो आप कैसे लगा सकते हैं। तो क्या सबसे पहले आपको सेटिंग बोलनी है। सेटिंग बोलने के बाद ये जो आपको सेकंड नंबर पे ऑप्शन मिल रहा है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है। और सबसे पहले बता तो ये सैमसंग का फ़ोन, तो सैमसंग के फ़ोन में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड, इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद जो भी आपका फेवरेट रिंगटोन हो वो सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं एक बार देता हूँ और फिर आपको ये बैक कर देना सिंपली और ये लग जाएगा साउंड। आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और आपको जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा तो यही साउंड आएगा। और अगर आप वाइब्रेट भी चाहते तो वाइब्रेट भी लगा सकते हैं। यहाँ से वाइब्रेशन होगा अलग अलग टाइप में, जैसे मैं ही लगा देता हूँ। तो फिर आपको सिंपली बैक कर देना। बैक करने के बाद जब भी आपको नोटिफिकेशन आएगा तो ये ऐसा ही साउंड आएगा जो भी आपने सेलेक्ट करा होगा। क्योंकि आज के चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। ऐसी हमारी इंटरेस्टिंग वीडियो